अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, अभी मैं कुवैत में हूँ। देखो एक चीज़ दिखाता हूँ तुम ना। देखो यहाँ देखो माशाल्लाह कबूतर खरगोश, देखो लव बर्ड्स, इधर देखो तोते, देखो कितने प्यारे ही तोते। और एक चीज़ दिखाता हूँ तुम ना। अब तो देखो खाली अब देखो इसमें 8 खरगोश के बच्चे ही पकड़ को दिखाता हूँ। देखो देखो खरगोश के बच्चे तो माशाल्लाह कितने अच्छे प्यारे ही। देखो खरगोश के बच्चे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। हाँ, एक लाइक करो, नहीं तो एक कमेंट करो, एक सब्सक्राइबर करो। क्यों क्या भी कर रही नहीं सो मुझे। देखो तुम्हारा वास्ते में कुवैत में क्या क्या हो ना, मैं वीडियो बना को डालता हूँ यूट्यूब में।